फ्रेंड कैसे हो आप सब। तो आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मैं दो किंडर जो लेके आया हूँ, एक पिंक एडिशन और एक ब्लू एडिशन। तो पिंक एडिशन जो है लड़कियों के लिए होता है और ब्लू एडिशन की बात करें तो ये लड़कियों के लिए होता है। तो मैं ये वीडियो जो है अपने सब्सक्राइबर के लिए जो है स्पेशली बना रहा हूँ, जिनका नाम है तारक मंडल। तो उन्होंने जो है रिक्वेस्ट की थी मुझे कि आप इस के ऊपर जो है वीडियो जरूर बनाइएगा। तो मैं जो हूँ उन्हीं की बात मानते हुए तो मैं ये वीडियो लेके आया हूँ। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपको भी कोई भी अगर रिक्वेस्ट है, कोई भी क्वेरी है, कोई भी सजेशन है, तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में जरूर कर देना। तो मैं उस प्रोडक्ट से रिलेटेड वीडियो लेके आ जाऊंगा। तो उससे पहले आपको क्या करना है कि वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी नहीं जाना है, और नीचे एक प्यारा सा कमेंट कर देना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि ये है पिंक एडिशन कटर जो, और ये है ब्लू एडिशन। तो दोनों पैकेट को फाड़ेंगे। सबसे पहले मैं आपको जो कुछ डिटेल से बता देता हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि ये पिंक एडिशन है, ये लड़कियों के लिए होते हैं। इसके एमआरपी की बात करें तो 40 रुपीज़ होती है। और अगर बात करें कि मैन्युफैक्चरिंग की कब हुई है तो 3/10/2021 की गई है। तो आपको जो है जरूर देख लेना चाहिए कब इसकी मैन्युफैक्चरिंग की गई है। आपको एक्सपायर वाला बिल्कुल भी नहीं परचेस करना चाहिए। और अगर बात करें कि इसके वारंटी का तो 3 साल से बड़े बच्चों को जो है आपको इसे जो है देना चाहिए खाने के लिए। और इसके नेट वेट की बात करें तो 20 ग्राम इसकी जो है नेट वेट होती है। और इसकी वैलिडिटी की बात करें तो 7 मंथ की जो है इसकी वैलिडिटी होती है। और अगर बात करें कि इंग्रेडिएंट की क्या सारी चीज़ें इंग्रेडिएंट होते हैं तो यहाँ पर आप वीडियो पॉज करके पढ़ सकते हैं। जैसे कि दूध हो गया, कोका हो गया, ये सारी चीज़ें से जो है मिक्स करके बनाया जाता है। तो चलिए इसको पैकेट को फाड़ेंगे। उससे पहले मैं जो है इसकी भी आपको जो सारी जानकारी दे देता हूँ। तो चलिए इसकी भी जानकारी दे देते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि ये ब्लू एडिशन है, लड़के के लिए आते हैं। इसकी भी हम पे जो 40 रुपीज़ होते हैं। और इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग कब हुई यहाँ पर मेंशन की गई है। और इसकी वैलिडिटी की बात करें तो 7 मंथ की जो वैलिडिटी होती है। और यहाँ पर भी वार्निंग दी गई है कि 3 साल से बड़े बच्चों को जो है आप खिला सकते हो। और बच्चों से जो आपको इसको दूर रखना, जो छोटे बच्चे जो खासकर हो गए होते हैं, क्योंकि ये चिपक जाती है, ठीक है। और इसके नेट वेट की बात करें तो इसका भी नेट वेट जो है 20 ग्राम होता है। और अगर न्यूट्रिशनल इन्फॉर्मेशन की बात करें तो यहाँ पर दे दी गई, आप वीडियो पॉज करके जरूर पढ़ लेना। और अगर बात करें कि इंग्रेडिएंट्स की तो यहाँ पर इंग्रेडिएंट दे दिए गए। तो चलिए सभी पैकेट को जो है फाड़ते एक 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 करके। तो सबसे पहले जो है मैं पिंक एडिशन को फाड़ता हूँ। तो आपको फाड़ना कैसे, तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर दी गई है, आपको इस तरह से जो है इसे जोर लगा के इसे टिनना है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि ये निकल गया, आप निकल गए। और ये आपको जो है खाने के लिए भी मिल जाता है, यानी कि ये चम्मच के टाइप का कह सकते हो। और इसमें बात करें तो इसमें आपको टॉयज निकल जाते हैं। तो चलिए टॉयज को बाद में निकालेंगे। और सबसे पहले देख लेते हैं कि ये खाने वाले जो है क्रीम। तो आपको क्या करना है कि यहाँ पर भी एक रिपेयर लगा गया है। तो आपको इसे जो है अच्छी तरीके से निकाल लेनी है। तो वीडियो को बिल्कुल भी छोड़ के नहीं जाना है, स्किप नहीं करना है, ठीक है। आपको वीडियो को पूरा देखना है, और वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है। क्योंकि मैं स्पेशली जो है सब्सक्राइबर के लिए जो वीडियो बनाता हूँ, उनका रिक्वेस्ट को जो पूरा करता हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो 2 क्रंची चॉकलेट मिल जाते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि मिल्क यानी कि मलाई आप कह सकते हो, मलाई भी मिलता है। वाह क्या मस्त देखने के में लग रही है, ठीक है। तो आपको जैसा कि देख पा रहे हो कि ये चम्मच है, और वाह। तो 40 रुपीज़ यानी 40 रुपीज़ हो गए। और यहाँ पर आपको टॉयज में मिल जाते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मैं आपको जो है निकाल के दिखाता हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर आप, जैसा कि मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि यहाँ पर एक चॉकलेट होती है, जब इसे खाओगे तो कट की आवाज़ करेगी। और ऊपर से कोका का जो है फ्लेवर होता है। तो इसे आप खा सकते हो। तो चलिए इसे खा के देखते हैं कि इसका टेस्ट कैसा होता है। तो इसके टेस्ट की बात करें तो बहुत ही लाजवाब है। मतलब कि अगर बात करें किंडर जो का कोई तोड़ जवाब नहीं है, ठीक है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि ये खाने में बहुत ही मीठा लगता है, कोका फ्लेवर है। और जैसा कि आप देख पा रहे हो कि ये क्रंची टाइप का बॉल जैसा आपको मिल जाता है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो, वाह क्या मस्त है, ठीक है। तो ये खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए आप इसको टॉयज़ को निकाल के देखते हैं कि इसमें किस तरह का टॉयज़ निकलेगा। तो चलिए निकालते हैं इसकी टॉयज़। तो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा इस वीडियो को। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि ये टॉयज़ निकले बहुत ही अमेजिंग सा टॉयज। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि इसमें कुछ टॉयज निकले, जैसे कि लग रहा है कि ये गिलहरी जैसी है, ठीक है। तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड ये टॉयज है। तो चलिए इसे निकाल के देखते हैं। तो चलिए देखते हैं कि ये टॉयज किस तरह के। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि ये पोकेमोन आप कह सकते हो, गिलहरी कह सकते हो, कुछ भी आप कह सकते हो। तो इसे क्या करना है कि इसे जो है सेट करना है, ठीक है। इसे सेट करने के बाद आपको क्या करना है कि ये वाले जो पोर्शन जो आपको दिख रही है तितली टाइप का, ये यहाँ पर लगेंगे। और ये वाला जो है यहाँ पर लगेगा, ठीक है। तो आपको अगर समझ में नहीं आ रही है तो आपको यहाँ पर गाइड करने के लिए दिया गया है कि आप कैसे इसे सेट कर सकते हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हो। तो चलिए मैं इसे गाइड आपको जो है सेट करके दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड था, लेकिन मैंने जो है टाइम लगा इसे लगाने में, मैं लगा दिया। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि ये गिलहरी है, और इसके आप देख सकते हो कि पंख भी है, और ये इसकी पूँछ है। तो बहुत ही अच्छा सा टॉयज ये लगता है। तो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। यार अब तक तो कर दो चैनल को सब्सक्राइब। देखो कितने बढ़िया से कर रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब करो जी, सब्सक्राइब करो, ठीक है, कर लेगा जी, टेंशन मत लो, ठीक है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो ये इसको मैं जो है रख देता हूँ। ये अरे यार रुस क्यों रहे हो, क्यों नाटक कर रहे हो। सब्सक्राइब कर लेंगे, अरे लाइक कर देंगे, अरे शेयर कर देंगे, आप लोग कर दो, ठीक है। तो चलिए अब दूसरे पैकेट को मैं जो है पढ़ता हूँ, इसे साइड में रखता हूँ, ठीक है। ये आपके बात को बिल्कुल भी नहीं मानेंगे। चलिए
ठीक है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि मैं जो है पिंक एडिशन का कर दिया, ब्लू एडिशन का वो बात करते हो, तो सारे इन्फॉर्मेशन तो मैंने आपको दे ही दिया। अब चलिए इसे निकालेंगे। और इसकी क्रीम की बात करें तो आप क्रीम तो जान ही रहे हो कि इसकी क्रीम जो है किस तरह के होते हैं, सेम टू सेम उसी तरह की क्रीम होती है। मैं आपको जो वो फाड़ के दिखा दे रहा हूँ। तो इसमें ये टॉयज है, तो टॉयज मैं आपको बाद में दिखाऊंगा, ठीक है। तो ये क्रीम की बात करें तो क्रीम जो है जैसा कि आप देख पा रहे हो कि सेम टू सेम क्रीम है। ये थोड़ा सा मुझे पता नहीं क्यों ज़्यादा लग रहा है, ठीक है। तो सेम टू सेम वही होता है, टेस्ट भी वही होता है जैसे कि आप देख पा रहे हो। तो चलिए ये तो मैंने कहा आपको टेस्ट बता दिया था कि खाने में बेस्ट ही लगता है, टेस्ट है कि नहीं। तो अब मैं टॉयस निकाल के आप लोग को दिखाता हूँ। वाओ, बहुत ही डेंजर सा एकदम मॉन्स्टर लग रहा है। ओ माय गॉड, क्या मस्त सा टॉयस लग रहा है जी। ओ माय गॉड, चलिए देखते हैं कि आखिर इसका काम क्या है। तो ये जैसा कि देख पा रहा हूँ कि ये डेंजर सा आदमी लग रहा है। और ये क्या है जी, पता नहीं ये क्या है, रस्सी टाइप का लग रहा है, लगता है कि फांसी का फंदा है क्या। चलो कोई बात नहीं। तो चलिए इंस्ट्रक्शन में देखते हैं कि आखिर क्या क्या दिए गए हैं। तो चलिए मैं आपको इंस्ट्रक्शन दिखा देता हूँ कि इसमें क्या क्या करना है। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर इंस्ट्रक्शन कुछ दिए गए, तो जल्दी से चलिए मैं समझ के आप लोग को तो बता देता हूँ। तो अब जैसा कि देख पा रहे हो बहुत ही धमाकेदार टॉयस निकलते हैं। तो अभी पूरा इसे करना है। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि इसमें इसका फेस कोई नहीं है, तो इसका फेस यहाँ पर दिया गया, तो फेस भी चिपकाना पड़ता है। तो चलिए मैं जल्दी से इसे चिपका लेता हूँ। तो अब जैसा कि देख पा रहे हो मैंने जो सेटिंग कर ली है, इसकी बात करें तो ये जैसे कि आप देख सकते हो कि माउंटेन में जो चढ़ते हैं उसी तरह का ये है। आप इसे जो पेड़ पौधे में इसे लटका के रख सकते हो। जैसे कि आप इसे पहना दिया और उसके बाद आपको क्या करना है कि पेड़ में कहीं पर भी लटका देना, जैसे कि यहाँ पर आप इंस्ट्रक्शन में देख सकते हो। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि बहुत अच्छी तरह के जो है टॉयस निकलते थे। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि ये गिलहरी दादा हो गया, और यहाँ पर आप देख सकते हो माउंटेन मैन ये भी निकलती है। तो बहुत ही अच्छे निकलते हैं। इसमें खाने में भी जो है बहुत ही अच्छा लगता है। जैसा कि आप देख पा रहे हो आपको इसमें जो है कोई चीज़ खेलने के लिए भी मिल जाती है। जैसे कि आप देख पा रहे हो कि आपको सिर्फ क्यूआर कोड को जो है स्कैन करना है, और उसके बाद जो है आप ये एप्लीकेशन जो है डाउनलोड हो जाएगी, और आप जो है कि गेम खेल सकते हो। तो बहुत ही अच्छा चीज़ होता है, खाने में भी मिल जाती है। और बच्चों के लिए जो खिलौने भी आप देख सकते हो, दमदार सा खिलौना मिलता है। ऐसा नहीं कि बहुत ही छोटा सा खिलौना मिलता है, बहुत ही अच्छा सा खिलौना मिल जाता है। तो ये थी वीडियो। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। पू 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 पू, है कि नहीं। हाँ जी, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा, ठीक है। और वीडियो को शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर करिएगा, ठीक है कि नहीं। तो फिर नई वीडियो में मिलेंगे, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।